अस्सलाम एवरीबॉडी। सो आज हम पढ़ने वाले हैं एग्जामिनेशन ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर ऑस्कल्टेशन, सबसे बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। और जहाँ भी आप जाएंगे आईपीडी ओपीडी में तो वहाँ आपको जो नॉर्मल साउंड्स हैं वो पता होना चाहिए कि वो क्या होते हैं, एबनॉर्मल साउंड क्या होते हैं। और बहुत सारी जगह आपने देखा होगा कि इसके अंदर वीजेज आ रही है, ब्रोंकाई आ रही है, पॉजिटिव मिल रही है, क्रेपिटस मिल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको थोड़ी सी लगती हैं कि व्हाट इज़ दैट। और फिर नॉर्मल साउंड जो है वो कहाँ ऑस्कल्टेट करना है, तो वो भी एक क्वेश्चन होता है। और दोनों नॉर्मल साउंड के अंदर भी जो हम दो साउंड पढ़ते हैं, वेजिकुलर एंड ब्रोंकियल साउंड, तो उनमें क्या डिफरेंस है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको वाइवा वगैरह में पूछे जाते हैं ऑस्पी में, तो आप जो है प्रिपेयर नहीं होते। तो टुडे वी विल कवर ऑल दीज थिंग्स इन दिस टॉपिक। सो फर्स्ट ऑफ ऑल कि जो ब्रेथ साउंड्स के अंदर हम पढ़ते हैं कि जो नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स हैं वो क्या होते हैं। तो जो नॉर्मल ब्रेथ साउंड होते हैं वो होते हैं वेजिकुलर ब्रेथ साउंड्स एंड ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड। अब ये दो चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा जो है आती हैं और सुनने में, और हमें पता नहीं रहता कि व्हाट इज़ दैट एंड हाउ टू ऑस्कल्टेट एंड वेयर द रीजन टू ऑस्कल्टेट। तो सबसे पहली बात यह है कि वेजिकुलर साउंड जो है वो हमारे जो लंग्स हैं, लंग्स के पेरीफेरी में जो है हमारा जो पोर्शन है, हमारा लंग फील्ड है, पूरे लंग फील्ड में हमें ये वेजिकुलर ब्रेथ साउंड्स जो है वो सुनने को मिलते हैं। तो जब भी हम पेशेंट को बोलते हैं कि आप ब्रेथ लीजिए और इंस्पायर करिए, एक्सपायर करिए, तो जो जो ऑस्कल्टेटिंग रीजन होते हैं उधर हम ऑस्कल्टेट करते हैं, तो हमें सुनाई देते हैं these sound that is called vesicular breath sounds। तो ये पूरे लंग के जो पेरिफेरियल रीजन होते हैं उसमें हमें ये ब्रेथ साउंड सुनाई देते हैं। तो इट इज़ द नॉर्मल थिंग दैट इन द लंग फील्ड इट इज़ ऑस्कल्टेटेड। देन कमिंग टू द ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड। ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड इज कि जो भी जब एयर जो है हमारे जो एक ट्यूबुलर शेप वो नीचे आती है और फिर दो ब्रोंकस में डिवाइड होके और फिर नीचे स्मूथ और नैरो पैसेज में जाती है, तो जाहिर सी बात है कि साउंड डिफरेंट होंगे। जब वो नैरो पैसेज में जाएंगे तो साउंड डिफरेंट होंगे। जब वो एक ब्रॉड और ऐसा ट्यूब जिसमें कि रिंग है, कार्टिलेजिनस रिंग है, तो जब एयर आती है तो वो ऑसिलेट करती है। और दैट इज़ द रीज़न कि वाई ये जो साउंड है बहुत ज़्यादा हार्श हमें सुनाई देते हैं जब हम जो है ट्रेकिया के ऊपर ऑस्कल्टेट करते हैं। कोई भी पेशेंट को आप ऑस्कल्टेट करें ट्रेकिया के तो आपको बहुत हार्श साउंड सुनाई देंगे, जबकि आप अगर जो लंग्स फील्ड के अंदर आप जब ऑस्कल्टेट करेंगे तो आपको अलग तरह के साउंड प्रोड्यूस होंगे। तो जब आपको बात करनी है वेजिकुलर साउंड तो वो इस एरिया में पेरिफेरल रीजन में सुनाई देंगे, जबकि जो ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड है वो आपको ट्रेकिया और जो लार्ज ब्रोंका से जो डिवाइड हो रहे हैं वहाँ पे आप जब ऑस्कल्टेट करते हैं तो आपको फिर वहाँ सुनाई देते हैं ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड। ठीक है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम कभी भी मान लीजिए इस रीजन में हम ऑस्कल्टेट करें तो नॉर्मली हमें पता है कि हाँ सब जगह पूरे लंग फील्ड के अंदर ऑस्कल्टेट करने पे आपको वेजिकुलर साउंड मिलेंगे। लेकिन अगर आपको यहाँ पे ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड मिलते हैं, अगर आपको कभी कोई जो पेरिफेरल लंग रीजन है उधर आपको ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड मिलते हैं, तो दैट इज़ एबनॉर्मल एंड इट इज़ ये समझ में आता है इस बात से कि कहीं ना कहीं स्कार हो रहा है, कंसोलिडेशन हो रहा है, फाइब्रोसिस हो रहा है। और ये सबसे मोस्ट कॉमन आपको देखने को मिलता है निमोनिया के अंदर, कंसोलिडेशन वाली स्टेट होती है, स्कारिंग वाली होती है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है निमोनिया में। तो आप हमेशा सुनने में आएंगे कि जो ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड है, जो ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड है वो आपको सुनने में मिलते हैं निमोनिया के अंदर। तो जब आप ऑस्कल्टेट करोगे निमोनिया के पेशेंट को तो आप उसको देखेंगे कि जो ब्रोंकियल साउंड जो है वो आपको लंग के पेरिफेरी में सुनने को मिलते हैं। तो दिस इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट थिंग अबाउट दिस। तो आपको नॉर्मल साउंड भी पता चल गया, और एक जो निमोनिया का जो मैंने बताया कि यहाँ पे ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड सुनने को मिलेगा, तो दैट इज़ इन निमोनिया। फिर हम जो दूसरी चीज़ों पे आते हैं, इट इज़ वीजेज, रोंकाई, क्रैकल्स, रेल्स एंड स्ट्राइडर एंड ऑल्सो प्लूरल फ्रिक्शन रब। तो जैसे कि हमें पता है कि जो नॉर्मल मैकेनिज्म है हमारे ब्रीथिंग का, इंस्पिरेशन एक्सपायरेशन का, ये है कि जब भी हम सांस लेते हैं तो ये जो पैसेज है हमारा लंग का, जो पैसेज है वो हमारा जो है
जो है नैरो हो जाता है, क्योंकि उसको सांस को अंदर की तरफ लेनी है, तो वो ये जो पैसेज है हमारा वो हो जाता है बहुत ज़्यादा नैरो हो जाता है। जबकि जब एयर यहाँ से अंदर एंटर होती है तो ये जो है पैसेज जो हमारा एल्विलाई वगैरह का पोर्शन है, तो ये जो पैसेज है वो हो जाता है ब्रॉड, क्योंकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा हवा को हमारे अंदर एंटर करवाना है। तो ये होता है कि जब सांस बंदा लेता है तो यहाँ ये जो पैसेज है वो नैरो हो जाता है, और फिर बाद में ये जो पैसेज है वो एक्सपांड, हमारे लंग एक्सपांड हो जाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अंदर हवा को जो लिया जाए। तो ये एक नॉर्मल मैकेनिज्म है इंस्पिरेशन का। जो एक्सपिरेशन का मैकेनिज्म वो ये है कि जब हमें किसी को बाहर ले जाना होता है तो जाहिर सी बात है उसके लिए आपके जो, जैसे कि आप किसी को बाहर भी ले जा रहे हो तो आप उसके लिए जगह करते हो, तो ये जो पैसेज है वो क्या हो जाता है, ब्रॉड हो जाता है, और इससे बाहर जो हवा है जो बाहर वो एक्सपायर हो जाती है। जबकि ये जो पैसेज है इनको अब क्योंकि एयर को बाहर ले जाना है तो ये हो जाएंगे, इनका पैसेज हो जाएगा नैरो, मतलब इनके पास अब जगह नहीं है, बाहर ले जा रहे हैं एयर को, तो ये जो है बन जाते हैं नैरो पैसेज बन जाते हैं। लेकिन ये एक इतने नैरो नहीं होते कि एक दूसरे से ये स्टिक हो जाए या कोलैप्स हो जाए, क्योंकि इनके आसपास जो है वो सरफेक्टेंट की लेयर होती है। तो बहरहाल ये जो है आपका जो नैरो पैसेज है और पेरिफेरल रीजन का पैसेज है वो जो हो जाता है नैरो, और आराम से बाहर फिर यहाँ से बाहर जाने लगती है एयर, और उसके बाद जो बंदा है वो एक्सपायर कर लेता है और ये जो पैसेज है वो ब्रॉड हो जाता है। ये नॉर्मल मैकेनिज्म है। लेकिन क्या होता है जब हम बात करते हैं वीजेस की, और वीजेस हमें देखने को मिलता है एजमेटिक पेशेंट, आपको पता है कि इरिवर्सिबल जो क्रोनिक आपका जो है पैसेज है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, एडिमेटस हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, और म्यूकोजा का सिक्रेशन ज़्यादा हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें हमें एस्थमेटिक पेशेंट में देखने को मिलती है। तो एस्थमेटिक पेशेंट में जब जो है आपका जो ये पैसेज है वो हो जाता है बहुत ज़्यादा नैरो, क्योंकि इसमें हो रही है एडिमेटस इन्फ्लेमेशन और म्यूकस का सिक्रेशन हो रहा है, तो ये सारा जो पैसेज हो जाता है आपका नैरो। ठीक है, तो ये जो पैसेज है ये नहीं कि ये ट्रेकिया का पोर्शन ही नैरो होता है, बल्कि ये पूरा का पूरा जो नैरो एयरवेज है वो भी इन्फ्लेमेशन और जो आपका एडिमेटस हो जाते हैं। तो पूरा का पूरा इन्फ्लेमेशन यहाँ से यहाँ तक चल रही है। तो अब क्या होता है, अब क्या होगा, जब इंस्पिरेशन होगा तो ये पैसेज तो हो गया नैरो, अब इसको क्या होना, और नैरो होना है, ताकि ये जो है सक करे, हवा को सक करे, और ये पोर्शन को होना था एक्सपांड, ताकि एक्सपांड हो। तो ये भी नैरो है, ये भी नैरो है। अब क्या होता है, ये क्योंकि जब ये बंदा इंस्पायर करता है एजमेटिक पेशेंट का, तो क्या होता है कि ये पैसेज तो है नैरो, तो ये जाके हवा जो भी एंटर होती है, तो जब आप जाके यहाँ पे ऑस्कल्टेट करते हो, इंस्पिरेशन जब वो कर रहा होता है यहाँ पे जाके ऑस्कल्टेट करते हो, तो क्या होता है कि यहाँ पे वीजेस सुनाई देते हैं, और वीजेस सुनाई देते हैं क्योंकि यहाँ का पैसेज हो चुका है नैरो। अच्छा, जब वो इंस्पायर और जाके यहाँ की, और ये पोर्शन होता है एक्सपांड, तो यहाँ पे जो है वीजेस आपको जो है आप अप्रिशिएट करते हो, इस पोर्शन पे ज़्यादा अप्रिशिएट करते हो, क्योंकि ये नैरो पैसेज नैरो हो जाता है इंस्पिरेशन के दौरान, और जब ये यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे एडिमेटस इन्फ्लेमेशन है तो और ज़्यादा नैरो हो जाता है। देन उसके बाद क्या होता है, जब एस्थमेटिक पेशेंट जो एयर एंट्री जो उसकी हुई है, जब वो एक्सपायर करता है, यानी कि एयर को अब बाहर निकलना है, तो क्या होता है, ये जब भी हवा को बाहर निकलना होता है तो ये पैसेज कैसा हो जाता है, नैरो हो जाता है, और अब ये ऑलरेडी इसमें नैरो है ड्यू टू इन्फ्लेमेशन एडिमेटस, तो क्या ये और ज़्यादा नैरो हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा वीजेस सुनाई देती है ड्यूरिंग एक्सपिरेशन, जब वो सांस बाहर लेता है। तो हम हमेशा एसोसिएट करते हैं वीजेस को एक्सपिरेटरी के साथ। तो एक्सपिरेटरी जो है वीजेस सुनाई देती हैं, और ये जो है कंटिन्यूएशन में होती हैं, और ये बहुत ही ज़्यादा आप अप्रिशिएट करते हो ड्यूरिंग एक्सपिरेशन। तो एक्सपिरेशन में आप एस्थमेटिक पेशेंट में आप ये जो है वीजेस को आराम से अप्रिशिएट कर सकते हो। तो ये एक चीज़ होती है। देख लिया, वीजेस और रोंकाई जो है, वीजेस जो है एस्थमेटिक पेशेंट में दिखते हैं, हाई पिच साउंड होते हैं, कंटिन्यूस होते हैं, और एक्सपिरेटरी के दौरान, एक्सपिरेशन के दौरान ज़्यादा दिखते हैं। तो इट इज़ कॉल्ड एक्सपिरेटरी वीजेस इन एस्थमेटिक पेशेंट। अब देन आते हैं हम रोंकाई। रोंकाई जो है वो इस लेवल पे आपसे नहीं पूछा जाएगा, कोई नहीं पूछता आपसे
क्योंकि इसमें थोड़ा सा माइनर डिफरेंस होता है, और ये भी जो है आपका एक्सपिरेटरी ही होती हैं। सो कहीं कहीं लोग लिख देते हैं रोंकाई, कहीं कहीं लिखते हैं वीजेस। सो आपको इस लेवल पे पूछा भी नहीं जाएगा। सो पूछा जाएगा आपकी क्रैकल्स के बारे में, और क्रैकल्स के अंदर जो हमने देखा कि आपको पता है कि जो हमारा जो एल्विलाई है वो लाइंड है बाय द सर्फेक्टेंट, और सर्फेक्टेंट जो रहता है वो उसका काम ये रहता है कि आप वो एल्विलाई को खुला रखें, वो कभी भी बंद नहीं होता, कभी स्टिक नहीं होता, चाहे आप इंस्पिरेशन करो चाहे एक्सपिरेशन करो। तो क्या होता है, जब अगर कभी भी हमारे एल्विलाई के अंदर पस या फिर फ्लूइड भर जाता है, तो जिसकी वजह से क्या होता है कि जब हवा अंदर आती है, तो हवा अंदर आने की वजह से, क्योंकि ये पस और जो आपका फ्लूइड है वो है तो लिक्विड, तो जैसे कि आप देखेंगे कि कभी भी ग्लास में आप फ्लूइड जो पानी भरते हो और एकदम से हवा को अगर उसके अंदर आप वो करोगे, हवा डालोगे ग्लास के अंदर कैसे भी, तो उसकी वजह से आपका जो पानी है वो एकदम से स्प्लैश होगा चारों तरफ और आवाज़ क्रिएट करेगा। उसी तरीके से जैसे ही आप इंस्पायर करता है पेशेंट, तो उसकी वजह से जब जो फ्लूइड है या फिर पस है तो वो एकदम स्प्लैश करता है। जब स्प्लैश करता है तो क्या होता है, जो साउंड प्रोड्यूस होती है दैट इज क्रैकल्स। तो क्रैकल्स आपको देखने को मिलते हैं, तो निमोनिया के अंदर भी देखने को ये क्रैकल्स जो है देखने को मिलते हैं। तो एक चीज़ आती है दैट इज आपकी कोर्स क्रैकल्स और एंड फाइन क्रैकल्स। तो ये दो चीज़ें हम बहुत सुनने की मिलती है कि इसको कोर्स क्रैकल्स है या फाइन क्रैकल्स है। तो कोर्स क्रैकल्स जब होता है जब हमने यहाँ पर स्टेथो लगाया और पेशेंट बस जस्ट सांस ले ही रहा है, उसने अभी पूरी सांस ली भी नहीं है, एकदम से जो आवाज़ आती है दैट इज़ कॉल्ड कोर्स क्रैकल, यानी कि जो इनिशियल फेस में जो आवाज़ आती है तो हम उसको बोलते हैं कोर्स क्रैकल्स। और जब जो पेशेंट ने पूरा सांस ले लिया और लेट फेस में जब उसके अंदर जो आवाज़ आती है उसको हम बोलते हैं फाइन क्रैकल्स। तो जो फाइन क्रैकल होती है वो लेट फेस में आवाज़ आती है, और जो कोर्स क्रैकल्स होती है वो हमारे इनिशियल फेस में आवाज़ आती है। तो दीज आर द थिंग्स। और उसके बाद हमारा आता है रेल्स। तो रेल्स भी क्रैकल्स के सिनोनिमस है, और ये दोनों में भी बहुत कम डिफरेंस है। सो आप जो ज़्यादा जो है वो क्रैकल्स एंड वीजेस पे ध्यान दें, क्योंकि रोंकाई इज सिनोनिमस टू वीजेस एंड क्रैकल्स सिनोनिमस टू द रेल्स। देन कमिंग टू द आपका स्ट्राइडर की बात करते हैं ना, तो याद रखना ये अपर एयरवे के ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से ये आता है स्ट्राइडर, और ये हाई पिच साउंड होते हैं। और आपने ईएनटी में सुना भी होगा कि जब भी कोई भी फॉरेन बॉडी या कोई ट्यूमर जो है ऑब्स्ट्रक्ट करता है हमें ट्रेकिया को, तो फिर क्या होता है कि अपर एयरवेज को तो हमें स्ट्राइडर सुनाई देती हैं बहुत, क्योंकि ये हाई पिच होती है। तो इसके 3 लेवल होते हैं, सुप्राग्लॉटिस यानी कि वोकल कॉर्ड के ऊपर, ग्लॉटिक यानी कि जो वोकल कॉर्ड में, या और सबग्लॉटिक यानी कि दोनों में, वोकल कॉर्ड के ऊपर भी और वोकल कॉर्ड में भी। तो क्या होता है, अगर कोई भी ये आता है आपके वाइवा में, एसईक्यू में ये क्वेश्चन आता है कि कोई भी बच्चा प्रेजेंट कर रहा है, साइनोसिस हो रहा है उसको, और हाइपोक्सिया की कंडीशन हो रही है और हाइपरकेप्निया है, और उसको दे दिया कि उसको इंस्पिरेटरी स्ट्राइडर सुनाई दे रहे हैं, तो क्या है, तो दैट इज सुप्राग्लॉटिक। आपके जो है जो वोकल कॉर्ड है उसके ऊपर उसकी फॉरेन बॉडी जो है फंसी हुई है। आपको जब नाम दे दिया कि इंस्पिरेटरी स्ट्राइडर इज ऑलवेज एसोसिएटेड विद द सुप्राग्लॉटिक जो है रीजन, यानी कि वोकल कॉर्ड के ऊपर वो फॉरेन बॉडी फंसी हुई है। लेकिन अगर जब पेशेंट ये क्वेश्चन आता है कि जब पेशेंट इंस्पायर नहीं कर रहा बल्कि एक्सपिरेटरी स्ट्राइडर सुनाई दे रही है, तो हमेशा याद रखें वो ग्लॉटिक यानी कि वोकल कॉर्ड में फंसी हुई है। और अगर आपका आता है कि सब ग्लॉटिक यानी कि इंस्पिरेशन पे भी आ रही है, एक्सपिरेशन पे भी आ रही है, तो यानी कि बोथ, तो दैट इज सब ग्लॉटिक।